भगवान ने गीता जी में कहा है कि क्या कार्य है और क्या कार्य, इसके लिए शास्त्र ज्ञान होना अनिवार्य है। अब शास्त्रों का तो ज्ञान है नहीं, संतों का संग करे। जो भगवत प्रेमी महात्मा जन है वो शास्त्रों की सार बात बता देते हैं। और हम आपको एक सार बात बता दें कि धर्म और अधर्म को किसी से पूछने की जरूरत नहीं। अगर गौर से आप देखो तो जब आप गलत करना चाहोगे तो आपके अंदर एक आवाज आती है कि आप गलत कर रहे हैं, वो भगवान की होती है।